मालिक आज कहाँ बनाने वाले हो? मालिक तुम्हें देख के ना कुछ कुछ हो रहा है, डर डर। आठ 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 आठ। मुझे तो इसी बात का डर था मालिक, आज क्या बनाओगे फिर से? क्या मालिक आपके दिमाग के पाप तक घुस गया? आप क्या बना रहे हो मुझको फिर से? अरे मुझे चक्कर आने लगा। अरे मालिक हमको तुम चॉकलेट शेप में नहीं खा सकते क्या? क्या बना दिया? और तुम लोग क्या देख रहे हो? लाइक सब्सक्राइब करो तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।